एक शांत सुबह चिंकी नाम की एक छोटी सी धूसर बिल्ली बगीचे में खेल रही थी। उसकी आंखों में हमेशा जिज्ञासा चमकती रहती थी। तभी उसने एक रंग बिरंगी तितली को उड़ते देखा। चिंकी धीरे धीरे उसके पीछे चलने लगी, कभी दाएं कभी बाएं, कभी फूलों के बीच छुपकर। तितली उसे बगीचे के पुराने पेड़ तक ले गई। वहां पेड़ के नीचे एक छोटी सी बिल्ली के बच्चे की धीमी सी म्याऊं सुनाई दी। चिंकी चौंक गई। एक नन्हा बच्चा अकेला था। चिंकी ने तुरंत उसे प्यार से अपनी पूंछ से लपेटा और उसे अपने घर ले आई। उसकी मालिकन ने दोनों को देख मुस्कुराते हुए कहा, अरे आज तो हमारा परिवार बड़ा हो गया। चिंकी ने तितली की तरफ देखा। वो जैसे खुश होकर पंख फड़फड़ाती हुई उड़ गई। शायद वही चिंकी को उस बच्चे तक ले आई थी। उस दिन से चिंकी और वह छोटा बच्चा हमेशा साथ खेलने